इस तरह से अनबॉक्सिंग पहले कभी नहीं देखा होगा। ये एम्पलीफायर है भारत किंग का, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स। ಏನೊಂಡೆ Bukok kan gawin itu. Oh no. Tahu ya? Tahu. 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 Ya. Jangan हैं। ये रहा एम्पलीफायर भारत किंग। बेचते मिलते हैं चोट को। चंगमट ना चंगमट दिबे चंगमट दिबे चंगमट। फटाफट से इसको भी खोलते हैं, इसको भी हटाते हैं फटाफट से। चलो चाकू लाओ। इसके अंदर ये रिमोट मिला। और क्या था इसके अंदर? इधर डब्बा का रखा यही कुछ नहीं, खाली रिमोट था। चलो चीर फाड़ करो जल्दी से, जल्दी जल्दी पूरा चीर फाड़ कर दो। नहीं देना हैं बेचते हैं ट्रेन है। बेचते हैं ट्रेन है। फाइनली निकल चुका है बाहर। देखते हैं इधर, देखिए मॉस्फेट एम्पलीफायर डबल फैन। जो इसके साथ ये रिमोट सामने से इस तरह से दिखता है। ये देखिए ये पीछे से इसका लुक। पंखा डबल पंखा दिया है। मॉस्फेट एम्पलीफायर